बच्चे को बर्प कराने के लिए पेरेंट्स इस तरह से लेके घूमते हैं, सो राइट टेक्निक क्या है बर्पिंग की? बेसिकली दो मेन टेक्निक्स जो होती हैं। फर्स्ट इज द ट्रेडिशनल टेक्निक, जिसमें हम बच्चे को अपने कंधे पे ऐसे रखते हैं, एक हाथ से उसका बॉटम हाफ को सपोर्ट करते हैं एंड मेक श्योर कि बच्चे का जो चिन है वो हमारे कंधे पे सपोर्टेड हो, एंड दूसरा हाथ से आप जेंटली ऐसे पैट कीजिए। मेक श्योर कि आप बहुत जोर से ना करें, ठीक है? इट शुड बी वेरी जेंटल। सेकंड टेक्निक जो होती है बर्पिंग की, इट इज आप बच्चे को अपने थाइस पे रखिए, एक हाथ से इन अ सी शेप बच्चे की लोअर जॉ को या चिन को आप सपोर्ट कीजिए एंड दूसरे हाथ से जेंटली पैट कीजिए। Okay. So these two are the most commonly used techniques for burping, and make sure कि आप बहुत harsh टैप ना करें। Gentle tapping.